गुप्त सूचना पर गोड्डा पुलिस ने जिंदा कारतूस सहित एक देसी कट्टा, आधा किलो गांजा एवं 7 बोतल प्रतिबंधित खांसी की दवा बरामद की। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस कप्तान शैलेंद्र प्रसाद वनवाल को गुप्त सूचना मिली थी कि नगर परिषद भवन के पीछे स्थित बजरंगबली मंदिर के पास 4-5 अपराध कर्मी बिना नंबर की टाटा टियागो गाड़ी में हैं। उनके पास अवैध हथियार भी हैं। उक्त सूचना के आधार पर पुलिस अधीक्षक के द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए नगर थाना प्रभारी तथा टाइगर मोबाइल को निर्देशित किया गया। सूचना के सत्यापन को लेकर नगर थाना प्रभारी रामाकांत तिवारी टाइगर मोबाइल के साथ नगर परिषद के पीछे जैसे ही पहुंचे तो उक्त अपराध कर्मी पुलिस को देखते ही टाटा टियागो गाड़ी को छोड़कर भाग गए। उक्त गाड़ी का लॉक खोलने के पश्चात गाड़ी में एक देसी कट्टा, 2 जिंदा कारतूस, 7 प्रतिबंधित खांसी की दवा तथा लगभग आधा किलोग्राम गांजा बरामद कर लिया। भागे हुए अपराधियों एवं गाड़ी के मालिक की गिरफ्तारी हेतु छापेमारी की जा रही है।